हाय दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अगर मोबाइल में आवाज़ कम आ रहा है या नहीं आ रहा है तो कैसे इस प्रॉब्लम को सही करेंगे। तो इसके लिए मोबाइल के सेटिंग्स में जाना है। फिर यहाँ पर साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन मिलेगा, इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। फिर यहाँ पर वॉल्यूम का ऑप्शन मिलेगा। आप सबसे पहले अपने फ़ोन का वॉल्यूम चेक कर लेना, अगर कम रहेगा इस तरीके से तो भी आवाज़ कम आएगा, तो इसे आप फुल कर लेना। देखिए यहाँ पर जैसे ही फुल कर लेते हैं आवाज़ तेज़ हो जाएगा। अगर यहाँ से कोई प्रॉब्लम रहेगी तो सही हो जाएगी। अगर इस तरीके से सही नहीं होगा तो फिर मोबाइल के सेटिंग्स में जाना है। फिर आ जाना है सबसे नीचे, तो यहाँ पर सिस्टम सेटिंग्स या एडिशनल सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। फिर सबसे नीचे आएंगे तो यहाँ पर बैकअप एंड रीसेट का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। फिर सबसे नीचे रीसेट फ़ोन का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। फिर यहाँ पर रीसेट ऑल सेटिंग्स या फिर रीसेट सिस्टम सेटिंग्स ओनली का ऑप्शन मिलेगा, इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने से आपके मोबाइल की जो सिस्टम सेटिंग है और नेटवर्क सेटिंग है वो रीसेट हो जाएगी और जो आपके फ़ोन में प्रॉब्लम रहेगी वो सही हो जाएगी और आपका कुछ भी डिलीट नहीं रहेगा। आपका फ़ोटो, फ़ोन नंबर और जो भी फाइल है वो सब आपके फ़ोन में ही रहेगी। तो इस पर क्लिक करना है और मोबाइल के होम स्क्रीन का जो पैटर्न या पासवर्ड है उसे डाल देना है, फिर ओके कर देना है। फिर आना है बैक। आप चाहें तो इस सेटिंग को यहाँ से भी कर सकते हैं। सेटिंग्स में आना है, सर्च बार में क्लिक करके लिखना है रीसेट। जैसे रीसेट लिखेंगे तो रीसेट ऑल सेटिंग्स या फिर रीसेट सिस्टम सेटिंग का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आ जाएंगे, यहाँ से कर सकते हैं। अब देखिए गाइस, जैसे ही इतना आप कर लेते हैं अब अपने मोबाइल को एक बार रीस्टार्ट कर लेना है या फिर आप चाहें तो स्विच ऑफ करके स्विच ऑन भी कर सकते हैं। फिर जो प्रॉब्लम रहेगी सही हो जाएगी और इस तरीके से ठीक कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी, तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, एक प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिए। थैंक यू।